أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بين الحرمين کربلا مقدسہ میں پروگرام فطرس کے ساتھ حاضر خدمت ہے اگر آپ اپنی آواز بین الحرمین تک پہنچانا چاہتے ہیں تو اس دیے گئے نمبر پہ کال کیجئے اور اپنی آواز کو بین الحرمین تک پہنچائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیریت سے ہیں انشاءاللہ بسم اللہ کیجیے آپ کی آواز مولا آپ کو سلامت رکھے آپ کی آواز بین الحرمین میں ہے مولا کے حضور دعاؤں اور زیارت کا شرف حاصل کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یا امیر المومنین السلام علیکم ابا عبداللہ حسین السلام علیکم اولاد الحسین علیہ السلام السلام علیکم یا ابو الفضل عباس امیر المومنین السلام علیکم اصحاب الحسین علیہ السلام السلام علیکم شہداء کربلا مولا آپ کو آسپا شہزادی فرقات معصوم سکینہ سلام علیہ کی صدقے میں مولا نظر کرم کریں اللہم صلی علی محمد و آل محمد مولا حسین آپ کی جتنی بھی دعائیں ہیں ان کو قبول فرمائے اور بالخصوص یہ زیارت جو خلوص کے ساتھ آپ نے پڑھا اللہ اس کے بدلے میں آپ کو کربلا بولا انشاءاللہ یقیناً یہ وہ موقع ہے کہ جہاں دنیا بھر کے مومنین اس کوشش میں رہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے آپ کو کربلا تک پہنچائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بسم اللہ آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ میں ہے زیارت اور دعاؤں کا نذرانہ پیش کیجیے جی بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علی الحسین ولا علی ابن الحسین ولا اولاد الحسین ولا صاحب الحسین السلام علیکم اے پنجتن پاک بارہ امام چودہ معصوم آپ کی ذات پر سلام ہو آپ کی ذات پر سلام ہو اے بارہ امام چودہ معصوم اے میرے وقت کے امام تجھ پہ میرا سلام اے میرے وقت کے امام تجھ پہ میرا سلام اے میرے مولا اس دنیا میں جتنی بھی مشکلیں ہیں سب آسان کر دے اے میرے مولا میں بڑی خوش قسمت ہوں میں بہت خوش نصیب ہوں کہ میں میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے اور جن کی وجہ سے پہنچ رہی ہے میری آواز آپ تک اے میرے مولا ان کو آباد و شاد رکھنا ان کو آباد و شاد رکھنا دنیا کا کوئی غم آپ کے سوا مولا ہر مومن مومنات کو مجھے ہر کسی کو ہر مومن کو اور جو ہماری جو یہ جو بات کروا رہے ہیں ان کو بھی آپ کے غم سے اور کوئی غم نہ ملے اے میرے مولا ہمیشہ آباد و شاد رکھنا سب الہی آمین اے میرے مولا کرم کر ہم سب پر کرم کر رحم کر اور یہ دنیا میں جتنی بھی مشکلیں آئی ہیں سختیاں پریشانیاں ہیں سب پر ہیں سب کی مشکلیں آسان کریں الہی آمین تو جو بابا جی میں ایک شعر سنانا چاہتی ہوں دو شعر جی بسم اللہ دو لائنیں ہیں ذہن نصیب بسم اللہ الرحمن الرحیم چلوں میں دریا کو لیے پیاس کھڑے ہیں چلوں میں دریا کو لیے پیاس کھڑے ہیں شبیر کا منظور نظر خاص کھڑے ہیں شبیر کا منظور نظر خاص کھڑے ہیں
काले लिबास में ये अलम नहीं है लोगो, काले लिबास में ये अलम नहीं है लोगो, महदी के इंतजार में अब्बास खड़े हैं। सलावात आपके इस खूबसूरत तवसल को कबूल मंजूर फरमाए और इसके बदले में दुनिया और आखिरत की खैर करबलाए मुकद्दसा की ज़ियारत आपको नसीब हो इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जी आपकी आवाज़ बैनुल हरमैन करबला मुकद्दसा में है, आप चूंकि माशाल्लाह पढ़ते भी हैं, अगर कुछ दो मिनट में सुनाना चाहें तो मौला के आपकी आवाज़ इस वक्त बैनुल हरमैन में है। बिस्मिल्लाह। हुसैन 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 अय्याम पाक सैयद हसैन सकीन अलैहिस्सलाम सरकार हैं, पाक सईद अलैहिस्सलाम सरकार का मौला इमाम मज़लूम अलैहिस्सलाम और मौला अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम सरकार को पुरसा पेश करूंगा। बिस्मिल्लाह। जी बिस्मिल्लाह कीजिए। ज़हन नसीब। जब मुझे आप के कातिल ने है मारा अल्लाह, आए जब मुझे आप के कातिल ने है मारा बाबा, हर तमाचे पे सकीना ने हर तमाचे पे सकीना ने पुकारा बाबा, जब मुझे आप के कातिल है मारा बाबा। पाक शहजादी अपने बाबा से हम कलाम है, पाक शहजादी के पास जब बाबा का सर आता है तो पाक शहजादी बाबा के साथ से जो कलाम होती है वो जनाब का मतलब है। मुझे बालों से पकड़ कर है तमाचे मारे, मुझे बालों से पकड़ कर है तमाचे मारे, मैंने सर शुम्र से मांगा जो तुम्हारा बाबा, जब के आपके कातिल मौला आपके इस खूबसूरत तवसल को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए और इसके बदले में दुनिया और आखिरत की खैर करबलाए मुकद्दसा की ज़ियारत नसीब फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। हुजूर आपकी आवाज़ बैनुल हरमैन करबलाए मुकद्दसा में है, ज़ियारत और दुआओं का शर्फ हासिल कीजिए। बिस्मिल्लाह। या मेरे मौला, हमें जल्द जल्द नसीब करवाएं। आमीन। जितने मुमकिन परेशान है मौला, सबकी परेशानी दूर करें, पाक से रब्बतुल इज्जत व अज़मत का वास्ता है मेरे मौला, हमें जल्द जल्द अपनी ज़ात नसीब फरमाएं। इलाही तरफ से मेरे मौला आपको बारगाह में सुजदो सलाम पेश करता हूँ, जितने मुमकिन है सबकी तरफ से आपकी बारगाह में सुजदो सलाम पेश करता हूँ, मौला सबको अपनी ज़ात नसीब फरमाएं। इलाही आमीन। मौला हुसैन आपकी इस तवसल को कबूल फरमाए, आपकी जो भी दुआएं हैं दुआओं को मुस्तजाब फरमाए, ज़िंदगी और माल में बरकत अता फरमाए और करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। इलाही आमीन। लाइन पे हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद इमरान खोसो साहब, रजमी जहरा साहिबा, शाह हसन साहब, इरफान सैयद साहब, सैयद अजी साहिबा, इरफान सैयद साहब, मोहम्मद इरफान हाशमी साहब, जो कि एक दुनियावी उमूर के लिए मैसेज कर रहे हैं। इनसे गुजारिश है
कि ये मजहबी प्रोग्राम्स होते हैं, यहाँ पर ये मैसेज न किया करें। साजिद रजा जैदी साहब है, सैयद खादिम हुसैन साहब है, साजिद रजा साहब, इरफान सैयद साहब, जहरा, रुबाब साहिबा, सज्जाद रजा जैदी साहब और दीगर जो मोमिनीन है, अल्लाह तमाम मोमिनीन की दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए और इनकी तमाम दुआएं मुस्तजाब हो इंशाल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। मौला अली अलैहि सलाम मदद। अपना तारुफ कीजिए और आपकी आवाज बैन अल हरमैन में है, कुछ सुना दीजिएगा मौला को पुरसा देने। अल्लाह दार चंगे खुशो नवाब शाह से एक नुआ सुनाएंगे बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा की शान में मसाइबे जरूर सुनिएगा जी। बिस्मिल्लाह कीजिए ज़हन नसीब। सिखाने हैं वाली आई बाजा पर्दा दुनिया को सिखाने वाली आई बाजा घर से बाहर भी नया वाली आई बाजार में पर्दा दुनिया को सिखाने वाली आई बाजार में जिसने बाबा से चुराए थे कई बार इसने आजाद कर अल्लाह आपके इस खूबसूरत तवस्सुल को बरगाह सैयद शुहदा अलैह सलाम में शरफ़ कबूलियत अता फरमाए इंशाअल्लाह, और इसके बदले में आपको करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। जो भी आपकी दुआएं हैं अल्लाह दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इलाही आमीन। बेहक़ हज़रत अबुल फजल अल अब्बास अलैहि सलातो व सलाम बैन अल हरमैन करबला मुक़द्दसा में मोमिनीन की आवाज़ को बैन अल हरमैन तक पहुंचा रहे हैं। बाज़ मोमिनीन बस अवकात शिकायत करते हैं, देखें हम शिया है और मज़हब शिया का अकीदा इमामत के लिए बिल्कुल क्लियर है। हमारे यहाँ इमाम ऐसे इमाम नहीं होते कि कोई मुज्तहिद या किसी एक मुफ्ती के स्टेज पर हो। हमारे यहाँ इमाम वो होता है कि शर्क आलम से लेकर गर्ब आलम तक अगर किसी ने अभी तक तो कुछ किया नहीं है उसके दिल में कोई बात आ जाए, इमाम को पता भी होता है और इमाम बेहतर तरीके से बल्कि उसके फिक्र से पहले ही इमाम मुतवज्जे होता है कि ये सोच क्या रहा है। हमारे यहाँ इमाम ये है, यकीनन इमाम हर जगह से आपकी आवाज़ सुन सकते हैं। वो ज़रूरी नहीं है कि आप करबला में आएंगे तो वो आपकी आवाज़ सुनेंगे। इमाम की कब्र के नज़दीक या अफ्रीका ओकियानूस और अफ्रीका के जंगलों से लेकर अमेरिका और पूरे सरासर आलम बर सगीर पाक व हिंद तक इमामत के बारे में मजहब शिया खैरुल बरिया का अकीदा यह है कि वो आप किसी भी जगह से पुकारेंगे इमाम सुनता भी है और इमाम देखता भी है, शाहिद भी है आपके काम पे। लेकिन जाहिर सी बात है कि कुछ असबाब होते हैं तवस्सुल के, जैसे हर दिन इंसान दुआ मांग सकता है, इबादत कर सकता है, लेकिन जुम्मे के दिन इबादत का सवाब ज़्यादा है। एक वसीला है, खुदा ने वसीले बनाए, जुम्मे को वसीला बनाया तवस्सुल का कि लोग ज़्यादा मुतवज्जे हो। तो ये यकीनन अगर थोड़ी बहुत अकल रखने वाला आदमी होगा तो वो समझ जाता है ये वसाइल होते हैं।
हमारा काम भी बैनुल हरमैन तक आपकी आवाज़ को लेके जाना तवस्सुल का एक ज़रिया है, ये फुतरुस तवस्सुल का ज़रिया है। और बहुत सारे मोमिनीन जब बैठ के एक दूसरे की दुआएं सुनते हैं, एक अच्छा असर पड़ता है, एक महफिल बन जाती है। खुदा को ये अमल पसंद है कि मोमिनीन मिल के दुआएं करें। तो इसमें आप इश्काल वारिद न कीजिए, इस पर हमारा अकीदा कोई वहाबियत का अकीदा नहीं है, हमारा अकीदा शिया मज़हब का अकीदा है और शिया मज़हब के बानी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है और उलमाए किराम है, बाद में उलमाए किराम है कि जिन्होंने इस मकतब की दिफा की। तो ज़रूर हमारे दोनों टाइम आप कॉल कर सकते हैं और मखसूसन नयाम अरबैनिया में अपनी आवाज़ को बैनुल हरमैन तक पहुंचा सकते हैं। लाइन पे हमारे साथ मौजूद है सज्जाद रज़ा जैदी साहब, सैयद खादिम हुसैन साहब, जो कि अपने वालिद के लिए दुआ फरमा रहे हैं कि इनके वालिद जो है वो मरीज़ हैं, अल्लाह उनको सेहत कामिल अता फरमाए। और उसके अलावा इरफान सैयद साहब है, जहरा रुबाब साहिबा है, सैयद अजी साहिबा है, और उसके अलावा कासिम अली साहब है जो कि करबला की ख्वाहिश फरमा रहे हैं, अल्लाह इनको करबला बुलाए। ग़ुलाम सरवर साहब है और उसके अलावा हिजाब जहरा साहिबा है और जहरा हिना साहिबा है जो फरमा रहे हैं कि इनकी कुछ परेशानियां हैं, अल्लाह परेशानियों को रफा और दफा फरमाए। हिजाब जहरा साहिबा, हमज़ा अशरफ साहब है, सिकंदर हुसैन साहब है, गजनफर अब्बास साहब है और मजहर अब्बास साहब है, जहरा नकवी साहिबा है, हम्बल फैरी के नाम से एक आईडी है, अल्लाह इस मोमिना की दुआओं को कबूल फरमाए। और उसके अलावा फाखरा रिजवी साहिबा है और एम याकूब कबीरी साहब है, मज़र अब्बास साहब है, इरफान सैयद साहब है, गजनफर अब्बास साहब है, जो भी इस महफिल नूर में हमारे साथ हिस्सा लेते हैं, मैसेज के ज़रिए से कॉल करते हैं, किसी एतबार से भी है, अल्लाह मोमिनीन की दुआओं को कबूल फरमाए और उनको जल्द अज जल्द करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। इलाहे आमीन। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। आपकी आवाज़ बैनुल हरमैन करबलाए मुकद्दसा में है, अगर मौला के हुजूर आप कुछ पढ़ना चाहते हैं एक दो शेर तो ज़हन नसीब है हमारे लिए, बिस्मिल्लाह कीजिए। जी बिस्मिल्लाह। अल्लाह सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। कैसे मिलता है खुदा देख लिया ए मैं, कैसे मिलता है खुदा देख लिया है मैं, जग के खुद कर वो भला देख लिया है मैं, कैसे मिलता है खुदा देख लिया है। मौला आपको सलामत रखे। आप यकीनन जवार मेहदी रज़ा सोमरो साहब सेवन शरीफ पाकिस्तान सिंध से, अल्लाह आपकी इस खूबसूरत तवसल को कबूल फरमाए और करबलान की तौफीक नसीब फरमाए। सिंध के मोमिनीन के लिए बिलखसूस करबलाए मुकद्दसा में दुआ गो है कि अल्लाह इस सैलाब के मुश्किलात से मोमिनीन सिंध को
नफ्स मुहतरम है, अल्लाह उनको निजात दे और जल्द अज जल्द उनके कारोबार और घर और सब चीज़ें बहाल कर दे। इलाही आमीन, इलाही आमीन। हमारे एक प्यारे दोस्त इम्तियाज़ अली खासखेली साहब, ज़ाहिरन उसकी कुछ तबीयत भी नासाज है, सबसे पहले तो उनकी सेहत और सलामती के लिए दुआ करते हैं। मोमिनीन सिंध सैलाब की वजह से पाकिस्तान सूबे सिंध में जो हालात पेश आए, हजारों घर उजड़ गए, लोग फौत हो गए, फौतियाँ हो गई। सबसे पहले तो हम सब मोमिनीन बैनुल हरमैन में, चूंकि जहर है तौबे का दरवाज़ा खुला है और तौबे में कोई हर्ज नहीं है, हम तौबा करते हैं, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वातुबु इलैह तमाम चीज़ों के ऊपर जो भी हमारे गुनाह है, और उसके बाद हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बंदे हकीर स्पेशली नियाबत में, सिंध की मोमिनीन की नियाबत में, और हमारे दोस्त इम्तियाज़ अली खासखेली साहब उनकी तरफ से मौला इमाम हुसैन से इल्तिजा करते हैं कि मोमिनीन जो सिंध में शदीद तकलीफ़ों में मुब्तला है, अल्लाह इस तकलीफ को रफ़ा और दफ़ा करें, और जो उनका नुकसान हुआ है आप उनको इसके बदले में इतना दे दें कि उनका ये नुकसान पूरा हो जाए। यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हर पल हमारी मदद करते हैं, हर वक्त हमारे हाफिज और निगहदार है। हम बेशक गुनहगार ही क्यों न सही, अहले बैत की मोहब्बत हमारे दिलों में है। तमाम मोमिनीन के लिए दुआगो है, और बिलखुसूस उन मोमिनीन के लिए कि जिन मोमिनीन ने आज इस प्रोग्राम में शिरकत की, हमारे 3-4 नौहे खान बरादरान जिन्होंने शिरकत की, नौहे खानी की, मौला को पुरसा पेश किया, हजरत सकीना सलामुल्लाह अलैहा का की शहादत का पुरसा, और जिन लोगों ने मैसेज किए इल्तिमासे दुआ के लिए, इन सब के लिए दुआ गो है कि अल्लाह इनके तमाम तकालीफ रफा और दफा फरमाए, इनके ऊपर रहमत और बरकत की बरसात कर ले, और इनकी जो जो भी हवाइज है मौला जानते हैं, अल्लाह इनके हवाइज को बरौरदा फरमाए, और इन सब को मा फैमिली करबलानी की तौफीक नसीब फरमाए। और अगर इस अरबईन पे न हो सका, लेकिन अगले अरबईन पर इनको ज़रूर बज़रूर करबला बुलाएं, ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से इनको इनके ज़ाहिर और बातिन को नूरानी कर दे। आयाम सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम के आयाम है, कसरत से दुआ किया करें अपने वक्त के इमाम के ज़हूर के लिए, क्योंकि ज़हूर इमाम वो अमर है कि जब इमाम ज़हूर फरमाएंगे तो तब ही हमारे मुश्किलात हल हो सकते हैं। तो बेशक मजलिस हो, नमाज हो, कोई भी दीनी काम हो, उसमें ज़रूर अपने हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए कसरत से दुआ किया करें। और आज हम भी तमाम मोमिनीन की नियाबत में बैनुल हरमैन ही दुआ करते हैं, اللهم عجل لوليك الحسين